गधा गंभीरता से गला साफ करते हुए। महाराज, आज मैं अपने हृदय की गहराई से आपको एक गीत समर्पित करना चाहता हूँ। ये गीत केवल एक गीत नहीं है, यह मेरी आत्मा की भाषा है, मेरे विश्वास की व्याख्या है। मैं जानता हूँ, मैं गधा हूँ, लेकिन मेरा हृदय पवित्र है, और मेरी आवाज़ प्रेम से भरी है। गीत शुरू होता है, राग के साथ धीरे धीरे गाता है। जंगल का राजा बाघ दहाड़ता है और पुकारता है, लेकिन जब वह चीखता है, तो डर के मारे जमीन फोड़ देता है। राजा कहता है कि मैं बहादुर हूँ, मुझे कोई डर नहीं है, भाई। फिर भी, जब मैं गिलहरी को देखता हूँ, तो मैं पेड़ की शाखा पर कूद जाता हूँ। सब चौंक जाते हैं, लोमड़ी के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है, उल्लू की आंखें खुली रह जाती हैं। अगर राजा क्रोधित हो जाता है और किसी की बात नहीं सुनता है, तो उल्लू कहता है, ये राजनीति का दर्द है। लोमड़ी कहती है, राजा जानता है कौन किसके घर जाता है। बकरी कहती है, हम तो घास ही खाते हैं, अफसोस। अगर इस राज्य में संगीत बजता है, हर कोई मुस्कुराता है, तो शांति होती है, तभी सुख और दुख में दर्द होता है। अगर राजा गंभीर है, सिंहासन पर मौन है, तो जंगल भी मौन रोता हुआ सांप बन जाता है। सब जोर से हंसते हैं। बकरी ढोल पीटते हुए हंसती है। अरे बाप रे, गधे, तुमने क्या बढ़िया बात कही। उसके गीत के बोलों में वाकई राजनीति की गहराई है। Isa lagata haiki hasya ki majama she budi mata kamaka rahi hai. लोमड़ी गर्म आंखों से अपनी आवाज कम करते हुए, सोचते हुए, नहीं, ये ठीक नहीं है। इस गधे ने गाकर राज्य के सभी जानवरों का दिल जीत लिया है। Agara raja hams, to hamari yojana barbada ho jagi. उल्लू आंखें बंद करते हुए, गधे ने जो किया है, वह कविता में राजनीति और मजाक का मिश्रण है। हमें लगा कि वह मूर्ख है, लेकिन वह दार्शनिक भी हो सकता है। राजा बाघ थोड़ी देर चुप रहता है, फिर गंभीर चेहरे के साथ खड़ा हो जाता है। बाघ बिना दहाड़े, लेकिन गंभीर आवाज में, पहले तो मैं इस गधे का गाना सुनकर हैरान रह गया। उसने मजाक में मेरी कुछ कमजोरियां बताईं, जो कोई और कहने की हिम्मत नहीं करता। Halamki, use an apamana nahim kiya, balki hamari amkom mem hamsi ki amsuladai. एक राजा के तौर पर, मैं कहता हूँ सलाहकार का असली गुण यही होता है, जो बिना डरे सच बोलता है, लेकिन सम्मान करता है। गधे, आज से तुम मेरे सलाहकार हो। सब ताली बजाते हैं। गधा उछलकर कहता है। गधा गर्व और भावुक स्वर में, Maim salahakara hum, yaha gada, maim vada karata hum, maharaja, maim apako haradina hamsaunga, apako kusi dumga, ora sahasa ki satha sakabalumga. मेरे कान दिल की तरह झूमेंगे, मेरी आवाज गीत की तरह गाएगी, और मेरे विचार बुद्धि की तरह बहेंगे। मेरा काम राज्य में हंसी लाना है। मेरे पीछे लोमड़ी रोती हुई शक्ल बनाती है। लोमड़ी धीरे से कहती है, अब मैं देख रहा हूँ कि गधे के गाने से मेरा रास्ता अवरुद्ध हो गया है। जो सबको हंसाता है, उसके साथ कौन नहीं होगा। लोमड़ी का नया जाल। लोमड़ी जलती आंखों, भारी गले के साथ, अंडे वाला। हमने सोचा था, हम गधे को हंसाएंगे, और उस हंसी में उसके सपने, उसका भविष्य खो जाएंगे। लेकिन अफसोस, उसने अपने गाने से पूरे जंगल को मंत्रमुग्ध कर दिया है। यहाँ तक कि राजा भी मोहित हो गया है। अगर ऐसा ही चलता रहा, तो गधा इस जंगल का सबसे प्रभावशाली जानवर बन जाएगा। फिर तुम 5, मैं 5, हम में से कोई भी परवाह नहीं करेगा। उल्लू आंखें बंद करके, गहरी आवाज में, तुम सही कह रहे हो।
Main bina kasma pahan bi bavasya deka sakata hum, agara yaha guda raja ko kucha ora bara hamsada, tavaha ki vala salahakara bana jega. बल्कि सभी उसे नेता मानने लगेंगे। हम अपने से एक गधे के पीछे ज्यादा पड़ जाएंगे। लोमड़ी गहरी सोच में डूबी, अचानक आंखों में चमक। कोई उपाय है? जानते हो, अगर कोई अचानक राजा का अपमान कर दे तो वह बहुत क्रोधित हो जाता है। हमें एक नाटक का आयोजन करना होगा जिसमें ऐसा लगे कि गधा न केवल उसे हंसाता है बल्कि राजा को पागल भी कर देता है। हम कहेंगे गधे की अत्यधिक हंसी और गाना राजा को भ्रमित कर रहा है। Usa ki hamsi mem raja ki virada eka sadyintra chipahai. अगर हम ये झूठी अफवाह जंगल वासियों के सामने फैलाएंगे तो सभी डर जाएंगे। Alu, daya born hem sikarate hu, tumhara matala bahai, hama gadeko, ka taranaka janaleva hanzi, ka vahaka banimge. Jo raja ko galata nirnaya lena para majabura karada, ora raja nukasana ki raha para kala jay. Yaha nataka bahuta daravana lagata hai, lekina yaha bilkula prabhavi hai. हालांकि इसे सबूतों के साथ हकीकत में लाना होगा। हम राजा को समझाएंगे गधे की मौजूदगी में कोई भी गंभीर नहीं हो सकता। सारी चर्चाएं हंसी में खो जाती हैं। लोमड़ी उत्साहित स्वर में, ठीक है, हम जंगल में कुछ जानवरों के मुंह से चुपके से खबर फैलाएंगे। गधा चुपके से राजा के बारे में मीम्स बनाता है। बकरी, बंदर, गिलहरी जो लोग आसानी से गपशप फैलाते हैं, हम उन्हें बताएंगे गधा चुपके से राजा को गोरजन दादू कहता है। जब राजा सुनेगा तो वह क्रोधित हो जाएगा और फिर हम कहेंगे हमने आपको पहले ही बताया था महाराज, गधे की हंसी राज्य के लिए खतरा है। उल्लू सोच समझकर सिर हिलाते हुए, तुम्हारी बुद्धि लोमड़ी की तरह टेढ़ी है, लेकिन हमें इस नाटक में एक खास रंग लाना होगा। राज दरबार में गधे की अगली हंसी को इस तरह से नाटकीय रूप दिया जाना चाहिए कि राजा खुद ही विपरीत निर्णय ले और फिर हम कहेंगे ये हंसी का जहर है। लोमड़ी खुशी से होंठ चाटते हुए, तो तैयार हो जाओ, अगली मीटिंग में मैं बताऊंगा गधे को हंसी की कहानी सुनाओ, जहां वह राजा की नकल करेगा और सबके सामने हंसेगा। वह हंसी उसके पतन की शुरुआत होगी। एक छाया उसके पीछे चलती है, मानो किसी ने उन्हें सुन लिया हो। कैमरा धीरे धीरे छाया पर जूम करता है। ये गधा नहीं है, यह एक बकरी है। बकरी काले चेहरे के साथ फुसफुसाती है। बकरी डरते हुए, मैंने क्या सुना? लोमड़ी और उल्लू गधे को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे तुम्हें ये बताना है। इस जंगल को हंसी का स्थान बनने दो, साजिश का नहीं।